जो सिद्धांत जाना गया है, शास्त्र में वर्णित है, उसी को गुरुदेव वर्णन करते हैं। आज तक कभी भी कहीं भी ऐसा स्वाध्याय करने को नहीं मिला, ऐसा संतों की महिमा में नहीं मिला कि उनके गुरु ने ऐसा आदेश दिया हो जो कर न सकते। परीक्षा उसी की ली जाती जो पढ़ाया जाता है। अगर कक्षा 5 का विषय पढ़ा गया है तो 6 की परीक्षा का प्रश्न नहीं होगा, 5 की परीक्षा का होगा। अगर गुरुजन